जय जगन्नाथ। भगवान जगन्नाथ समस्त को खुशी रखंतु। मु आज जाऊँगी तरभा तरभा नुआ साइड दूसरा तरभा ठू दूसरा आकाश रे बादल लुचकाली खेल किंतु गरम कमुनी वर्षा मझिरे मझिरे हेले भी गरम कमुनी। पाखर दृश्य बहुत बढ़िया खाली दी साइड जंगल ही जंगल ता भीतर आम गाड़ी खाली चली थाए। मु लेफ्ट सामान धरी जाऊँची। चारि पाखर दृश्य बहुत मनोरम बहुत भल। एबे मु कामसरा पहुँची गलिनी। तरभा टू बलांगीर ठू तरभा हूँ 22 किलोमीटर। तरभा ठू कामसरा आम कैंप जो हूँ 15 किलोमीटर। ये हूँ तरभा रो पेट्रोल पंप। ये मार्केट ही स्टार्ट होची। तरभा को ओलटा भारत कह जाए कहीं भारत रो सबु जगह न मिलले एठी सबु जिनस अवेलेबल थाए। बिजनेस रो पेंठस्थली दी साइड रो दृश्य बहुत बढ़िया थिला। लेफ्ट सामान रखी बलांगीर फेरुचु। बलांगीर रे काम अच्छी आमर जेई ऑफिस जीवार अच्छी। जेई सार को नहीं गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक को लैब टेस्ट रिपोर्ट पाई जीवार अच्छी। तो सेटू पुणी रिपोर्ट धरी फेरिला परे पाटनागड़ फेरबी। एवं सार को वेट करिछि। अध घंटा अपेक्षा करी कही मो 1.5 घंटा हलानी अपेक्षा करिछि। फाइनली आसी मु गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक रे पहुंच जाइछि। तार बड़ बिल्डिंग रे सिविल लैब डिपार्टमेंट को जीवार अच्छे आमको। अपेक्षा करछि सार मैंने आसंती मीटिंग सरीला। आसी पहुँचली बिजुर कैंप रे। सेठी आतिथ्य भी बहुत भल। दीपर लंच एडी हबो। खाई पी एबे सोइली फैन रे। पुणी पहुँची गली मु पाटनागड़ रे। निष्ठा सहित छात उपरे किछि बुलिबा। ठंडा ठंडा पवन बहुची। आज शायद एबे वर्षा आसीजिव। तो निष्ठा माँ को नहीं सकाळ मु निष्ठा जल्दी जल्दी पड़ जाइथिली। निष्ठा माँ उठी नथिला। आकाश मेघुआ देखी जमा पड़ुची। आसपारे ठंडा पवन भी बहुची। दृश्य किते बढ़िया किते सुंदर। निष्ठा माँ देखुचंती हंचुचंती किली किली करी। छात उपरे मो परिवा चाष साग हेची। ए साग वर्षा रे मंजी पकईथिली ढेरुआ उठी नहीं। आज काम चाप अधिक अच्छी। निष्ठा माँ सहित बुलिया आसी। निष्ठा माँ को सन्ध्या बेले बुली आनले। तापर सी भी खुश। तापर मु बसबी इंजीनियर विजिट अछि। तो सेति रिपोर्ट सब अपडेट करे विजिट अछि। तो सेति पूरा काम व्यस्त राति दिन 2-3 दिन रे बसी की रिपोर्ट अपडेट करिया पड़िबो। आपण मानक भल पाइबा सब बेले मिलि थाउ। जय हिंद जय जगन्नाथ। बोली कि आचिले बे।